Hi there, my name is Muskan and you are watching Knowledge as Code. So today in this video, I'm going to tell you about the types of aerial photography. इसे जो previous वाला video था उसमें हमने देखा था what is aerial photography and its principle and its history, right? So उसी का part second है ये जिसमें हम type of aerial photography के बारे में जानेंगे. So guys, before I will move forward, I hope you people will like, share and subscribe my channel and never forget to hit the bell icon so that whenever I will upload my next video, you will get the notification, right? So, हम जो है पहले देखेंगे position of camera के basis पे जो है कितने types के जो है photographs हैं, right? One is vertical aerial photographs, then horizontal aerial photograph, then oblique aerial photograph, right? Now, vertical aerial photograph. These are those photographs taken from an aircraft with optical axis of camera, vertical. इसमें जो optical axis होती है ना camera की, that is vertical. वो vertical होती है, right? और near vertical as possible. Vertical होगी या near vertical होगी? उसको हम कहते हैं वर्टिकल एरियल फोटोग्राफ. यानी कि अगर कैमरा के एक्सिस को हम वर्टिकल रखें और उस तरह से फोटोग्राफ लें तो उन फोटोग्राफ्स को क्या कहेंगे? वर्टिकल एरियल फोटोग्राफ. दीज फोटोग्राफ्स इंक्लूड प्लेनमेट्रिक, टोपोग्राफिक एंड ऑर्थोग्राफिक. नाउ करेक्टरिस्टिक ऑफ वर्टिकल एरियल फोटोग्राफ. जो वर्टिकल एरियल फोटोग्राफ्स होते हैं उनकी करेक्टरिस्टिक क्या है, राइट? The lenses is axis is perpendicular to the earth surface. जो lenses के जो axis होती है that is perpendicular to the earth surface की perpendicular होती है, right? It covers relatively small area. ये जो है कम area को जो है cover करती है. Then shape of ground. Ground की shape किस तरह की आती है? Square and rectangular. It gives an unfamiliar view, right? जो view होता है वो उतना अच्छा नहीं होता. Distance and direction may approach the accuracy of map if taken over a flat surface. अगर flat surface से लिया गया है तो distance और जो direction है उसमें accuracy आ सकती है map में, right? Relief is not readily apparent. जो relief होता है वो अच्छे से appear नहीं होता है, right? Now horizontal aerial photograph. These photographs are also known as terrestrial photograph. जो horizontal photograph हैं उनको और क्या कहते हैं? Terrestrial photograph, right? In this photographs, axis of camera is adjusted horizontally. जो axis होता है camera का वो किस तरह से adjust किया होता है? Horizontally, right? Uses. Geology में use होता है, forestry में use होता है और geomorphology में use होता है. Now, oblique aerial photograph, that's a third type of photograph on the basis of position of camera, right? This photograph is taken with the axis of camera had at an angle between the horizontal plane, aquatic ground and the vertical plane perpendicular to the ground. अब इसमें क्या होता है? जो horizontal plane होता है, right? Ground का, और जो vertical plane होता है और उसको परपेंडिकुलर रखा जाता है ग्राउंड की तरफ, उस तरह से जो है लिए जाते हैं फोटोग्राफ. अब जो ऑब्लिक एरियल फोटोग्राफ होते हैं वो दो तरह के होते हैं, एक लो ऑब्लिक होता है, एक हाई ऑब्लिक होता है, राइट? नाउ हाई ऑब्लिक. हाई ऑब्लिक की जो इंक्लिनेशन है उसको कितना तिरछा किया जाता है? 60 डिग्री. यूजेस एयर जेट्स में यूज़ होता है. करेक्टरिस्टिक क्या है इसके? ये कवर करता है लार्ज एरिया. ग्राउंड शेप कैसे थे? ट्रोपोजॉइड एंड रेक्टेंगुलर. Distance and direction are not measured. The horizon is always visible. जो horizon होता है वो हमेशा visible होता है high oblique में. Now low oblique photograph. A photograph taken with the camera inclined about 30 degree from the vertical. अगर vertical से 30 degree आप उसको तिरछा कर दें, tilt कर दें, right? उसको हम low oblique photograph कहते हैं. यूज़ कहाँ होता है? मिलिट्री में यूज़ होता है, सिक्योरिटी पर्पज में यूज़ होता है, right? Characteristic क्या है इसकी? It covers relatively small area. जो small area होता है उसको cover करता है. The area covered is mostly in rectangular and square in shape. जो area cover ही करता है वो किस तरह की shape में होता है? या तो rectangle होगा या square shape में होगा. No scale is applicable for measurement. Relief is dissembled but distorted. It does not show horizon. ये horizon show नहीं करता.
नाउ ऑन द बेसिस ऑफ स्केल, स्केल के बेसिस पे राइट, लार्ज स्केल फोटोग्राफ, द एरियल फोटोग्राफ विच हैज़ 1:1, यहाँ पे 5 नहीं है, यहाँ पे 1 है राइट, हियर इज 1, दिस इज 1:1, 5, 15:00, राइट, ये इस तरह है. सो दिस इज 1:50,000 एंड मोर आर नोन एज लार्ज स्केल फोटोग्राफ. कहने का मतलब है कि जो स्केल राइट 1:50,000 और उससे जो है मोर हो उसको हम लार्ज स्केल फोटोग्राफ कहते हैं राइट. लार्ज स्केल फोटोग्राफ में क्या होता है कि जो फोटो है वो अच्छे से दिखाई देता है स्मॉल एरिया का, लेकिन वो क्लीन दिखाई देता है. नाउ मीडियम स्केल, अब आप मीडियम स्केल पे देखोगे तो जो घर है वो बहुत घने दिख रहे हैं और उनकी अच्छे से जो है इमेजेस, साफ इमेजेस नहीं आ रही. सो द एरियल फोटोग्राफ विच हैज़ 1:15,000 to 1:30,000 स्केल नोन एज मीडियम स्केल फोटोग्राफ. यानी कि जिस फोटोग्राफ की स्केल जो है 15,000 से लेकर 13,000 स्केल के बीच में हो उसको हम मीडियम स्केल जो है फोटोग्राफ कहते हैं. नाउ स्मॉल स्केल फोटोग्राफ, स्मॉल स्केल फोटोग्राफ क्या होता है, ऐसा एरियल फोटोग्राफ जिसकी जो स्केल है लार्जर हो देन 1:30,000 इज नोन एज स्मॉल स्केल राइट. उसमें लार्ज एरिया कवर होता है जैसे कि यहाँ पे आपको स्क्रीन में दिखाया. नाउ ऑन द बेसिस ऑफ कैमरा यूनिट, कैमरा यूनिट के बेसिस पे कौन कौन से हैं, ट्राइमेट्रोजन फोटोग्राफ्स, इट इज़ असेंबली ऑफ फोटोग्राफ्स टेकन एट द सेम टाइम 1 vertical एंड 2 oblique एंड द राइट एंगुलर इंक्लिनेशन इज 60° फ्रॉम द वर्टिकल. इसमें क्या होता है कि जो कैमरा है इसमें एक 1 vertical होता है और 2 oblique जो है राइट एंगल होती है राइट, और इंक्लाइंड कितना होता है 60°, टिल्ट कितना किया होता है 60° फ्रॉम वर्टिकल. ये चेंजेस होता रहता है फ्रॉम हराइजन टू हराइजन राइट. इसमें 2 oblique होते हैं आपको याद रखना है और 1 vertical. नाउ कन्वर्जन फोटोग्राफ्स, दीज आर डन विद सिंगल टर्न लाइन वाइड एंगल कैमरा कपल्ड राइटली इन सेम अमाउंट. ये जो है सिंगल जो एंगल कैमरा होता है उससे जो है फोटोग्राफ लिया जाता है और जो इंक्लिनेशन है वो 15 से 20 होती है राइट. इट्स 15 to 20 degree. नाउ ऑन द बेसिस ऑफ लेंसेस कैमरा, सिंगल लेंस फ्रेम कैमरा, इन दिस टाइप ऑफ फोटोग्राफी ओनली 1 lens इज यूज फॉर पर्पज ऑफ एरियल फोटोग्राफी. सिंगल लेंस फ्रेम कैमरा नाम भी बता रहा है यानी कि इसमें सिंगल लेंस होगा, मल्टीपल लेंस इसमें मल्टीपल लेंसेज होंगे राइट. इन दिस टाइप ऑफ फोटोग्राफी मल्टीपल लेंसेज आर यूज इन कैमरा फॉर द पर्पज ऑफ फोटोग्राफी. स्ट्रिप कैमरा, स्ट्रिप कैमरा इज यूज अ हाई स्पीड कैमरा इन लो अल्टीट्यूड फोटो एयरक्राफ्ट टू टेक कंटिन्यूस पिक्चर रादर देन यूजिंग ओवरलैपिंग हाई अल्टीट्यूड फोटोग्राफी. इसमें क्या होता है कि लो अल्टीट्यूड से ही जो है फोटोग्राफ लिए जाते हैं अर्थ के सरफेस से. स्ट्रिप कैमरा में क्या होते हैं कि पहले जो है इसमें स्ट्रिप सिलेक्ट की होती है और कंटिन्यू जो है एकदम से ये फोटो ले लेता है राइट. नाउ पैनोरामिक फोटोग्राफी, इन पैनोरामिक कैमरा द ग्राउंड एरिया आर कवर्ड बाय आइदर रोटेटिंग द कैमरा लेंस और रोटेटिंग द प्रिज्म इन फ्रंट ऑफ लेंसेज. पैनोरामिक फोटोग्राफी में क्या होता है कि जो कैमरा है ग्राउंड की तरफ जो ग्राउंड वो कवर करता है या तो उसको रोटेट करके जो है किया जाता है, कैमरा को रोटेट किया जाता है, उसके लेंस को रोटेट किया जाता है, या प्रिज्म जो है लेंस के फ्रंट में होता है राइट. नाउ ऑन द बेसिस ऑफ फिल्म यूज्ड राइट, ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी, जो ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी है दैट्स रिकॉर्ड ओनली 2 colors रिफ्लेक्शंस ऑफ विजिबल पोर्शन इन ब्लैक एंड वाइट. जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे भी देखते हो कलर्ड फोटोग्राफ्स में क्या होता है, द फोटोग्राफ्स ऑब्टेन्ड बाय रिकॉर्डिंग ऑफ ऑल कलर्स और प्रोटोन्स ऑफ विजिबल स्पेक्ट्रम. इसमें सारे के सारे कलर्स होते हैं. नाउ ऑन द बेसिस ऑफ एंगुलर एक्सटेंट ऑफ कवरेज राइट, कि कितना जो है कवरेज होता है
कितना एंगल, नैरो एंगल फोटोग्राफी, इन दिस टाइप ऑफ फोटोग्राफी एंगल ऑफ कवरेज इज 30 डिग्री। नैरो एंगल फोटोग्राफी में क्या होता है, एंगल ऑफ कवरेज कितना होता है 30 डिग्री, राइट। नॉर्मल एंगल फोटोग्राफी में क्या होता है कि जो फोटोग्राफी का जो कवरेज एरिया होता है दैट इज 60 डिग्री। वाइड एंगल फोटोग्राफी में क्या होता है, इन दिस टाइप ऑफ फोटोग्राफी एंगल ऑफ कवरेज इज 90 डिग्री। एंड सुपर वाइड एंगल फोटोग्राफी यानी कि ज़्यादा होगा, इन दिस टाइप ऑफ फोटोग्राफी एंगल ऑफ कवरेज इज 120 डिग्री। सो माई डियर फ्रेंड्स, दैट्स ऑल अबाउट टाइप ऑफ एरियल फोटोग्राफी, राइट। So I hope this video helped you. Bye and take care.